हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल एंड न्यू वीडियो एंड आई होप आप सब बढ़िया होंगे और बढ़िया होने चाहिए। सो गाइस, आज का सीन कुछ ऐसा है कि मैं जा रहा हूँ आज टीवीएस एजेंसी कांगड़ा को। सो मैंने आपको पिछली वीडियो में बताया था कि स्कूटी में कुछ पिकअप की प्रॉब्लम आ गई हुई है। पिकअप में बड़ा फ़र्क पड़ गया इसके, मतलब जब खींच रहे तो दब रही है, और भाई अगर दो बंदे बैठे हों तो चढ़ाई में बड़ी दब रही है। वो पता नहीं क्या सीन हो गया इसका, तो वो चेक करवाने चला हूँ मैं इसमें, और देखते हैं भी चलते हैं एजेंसी को। बाकी वहाँ जाके देखते हैं, अगर खर्चा ज़्यादा है तो नहीं करवाएंगे काम अभी। मतलब गाइस अभी तो ना पता करवाना कितना खर्चा आएगा इसमें। अगर थोड़ा बहुत खर्चा आया तो करवा लूँगा मैं, नहीं तो भाई किसी और दिन देखेंगे। बाकी पता तो लगे भी कि क्या प्रॉब्लम है इसमें, वो चेक हो जाना एक बार, फिर बाकी तो लग जाएगा पता। और पिछली बार मैंने यार काम कराया था अपनी एजेंसी में पहाड़ा में, तो भाई उन्होंने काम तो किया था, बट ना काम करने से पहले स्कूटी का पिकअप काफ़ी सही था, बिजली भी काफ़ी सही उठ रही थी इसमें। बट भाई जैसे पिकअप का मतलब जैसे उन्होंने स्कूटी का काम किया ना, रोक कर डाले उन्होंने, बेल्ट डाली और डाला उन्होंने फ़िल्टर। उसके बाद मेरे को लगा कि शायद दो तीन हफ्ते लग जाएंगे इसको, मतलब पिकअप आने में, और थोड़ा नई चीज़ डाली हुई है तो शायद सेट बैठने को टाइम लगेगा इनमें। बट भाई अब 2 महीने हो गए, तो मैं गया था तो बोला कुछ नहीं आप डलेगा। तो मैंने बोला चलो ठीक है, वो बोलता ग्रीस वगैरह कर देते हैं, तो उन्होंने कर दी। उसके बाद मेरे एक दोस्त है मैकेनिक, उसने स्कूटी चलाई तो बोला कि कांगड़ा जाए एक बार पता करा, अगर वहाँ पे ठीक हो जाए तो वहाँ करा ले। तो उसने बोला कि शायद रोकर का काम होगा, जो रिंग डलती है ना उनका काम होगा शायद। बाकी देखते हैं क्या काम होना है इसमें। जाएंगे आज, संडे आज, और शायद भीड़ बड़ी होगी आज। ठीक है, वैसे निकल तो 10 बजे के हुए इस टाइम, मैं निकल आया हूँ वैसे 10 बजे, पर भाई बंदे आ जाते हैं आज संडे को, काफ़ी बंदे होते हैं वहाँ पे, भीड़ काफ़ी होती है। आकर्ष भी आ रहा है तो शायद उसने भी स्कूटी का काम करवाना कुछ अपना, बाकी पता नहीं, मेरे को बोल रहा था मैंने भी जाना है। फ़ोन किया था उसने मेरे को, तो बोला लगाओ निकलना मैं घर से, आप आ जाओ। तो जा रहा हूँ मैं भी। उसने भी ना स्कूटी ना गिरा दी हुई है 1-2 जगह, तो भाई सनोरा मॉल क्यों, मैं आकर्ष भी आने वाला होगा, यहाँ पे करना वेट उसका। देखते हैं भाई, एक तो लेट बड़ा कराता है वो, उसको मैंने घर से फ़ोन कर दी कि निकल आया हूँ मैं, बट फिर भी वो लेट ही कराएगा मेरे को, इतना मैं वो गारंटी से बोलता हूँ आपको। आएगा तो ठीक, नहीं तो भाई अकेले जाना पड़ेगा मेरे को। करते हैं वेट उसका भी यहाँ पे। सो भाई इसने भी कुछ चेक कराना स्कूटी में अपनी में, मतलब इसकी ना स्कूटी 1-2 बार गिर गई थी, तो स्क्रैच वगैरह आगे हुए, तो वो पूछना है कि मतलब ये स्टिकर जो मिलते हैं वो नहीं मिल जाएंगे या पार्ट डलवाने पड़ेंगे नहीं। तो अभी देखते हैं क्या सीन बनता है। काफ़ी सही भगाते हैं आजकल ये भी। भाई बारिश लग पड़ी, देखो यार यहाँ रुके इस टाइम, देखो भाई पूरे गिल्ले हो गए इस टाइम पे। भाई कैमरा निकाल दी सकते यहाँ से, अब भी रुकना पड़ा, मेरे को इच्छी में रुकना पड़ा था मेरे को कि भाई कैमरा निकालना पड़ता है, क्योंकि भाई ख़राब हो गया तो फालतू सीन पड़ जाएगा। तो गाइस पहुँच गया एजेंसी में, यहाँ पे भाई काफ़ी भीड़ लग रही है मेरे को आज, भीड़ बड़ी यहाँ पे आ रहा है भाई, पूरी गिल्ले हो गई। देखो यार इस स्कूटी का हालत चेक करो एक बार। हाँ जी, नहीं भाई सर्विस नहीं है ना, इसका ना पिकअप थोड़ा कम हो गया ना, और आवाज़ करती है टिक टिक की, टिक टिक की आवाज़ करती है। नहीं ये साथ में आया ना मेरे, सर्विस नहीं, फिर कुछ काम करवाना मैंने ना। भाई पता नहीं यार काम करेंगे कि नहीं करेंगे। स्कूटी तो लगा दी हमने यहाँ पे, बाकी पूछ के लगेगा पता। खिलाओ मरा, ये मतलब पार्ट है, उस पे स्टिकर लगा है, ये निकाल के नया स्टिकर पार्ट 1993 रुपये लगा है। एक सेकंड स्टिकर बनाना भाई, ये बोरा स्टिकर है, ये पर पार्ट ही लगता है वाला, ये वाला स्टिकर मैं बोला उसको टेपिंग करा दे, पर माने आए
तो इसका ना पिकअप थोड़ा कम हो गया है, पिकअप कम हो गया थोड़ा इसका ना, तो चेक करवाना ना। और आवाज़ करती है टिक टिक की। हाँ जी ठीक, हाँ जी ठीक है ठीक। तो भाई बोल रहे हैं कुछ थोड़ी देर वेट करो, बाकी देखते हैं क्या मतलब। क्लच शू नहीं है, नहीं पता रहा मुझे, दिख लिया चेक कर लेना एक बारी दस दिन में जो। अच्छा जो भी ना शायद नहीं, शायद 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 तो भाई शायद मोटा खर्चा आने वाला है इस पर। खरीदना देखने यार, बोल 3-4 बिल में देखते हैं अभी क्या बनता है। मैंने ठीक करवानी है, मैंने पता कराने आया हूँ। हाँ हो ना हो, अरे बंदे नहीं आते हैं, बनाते वीडियो बन रहा, मेरे को बोल रहे हैं आज वीडियो मस्त है। हाँ जी भी तो भाई, भाई बोल रहे हैं कि कुछ किट होती है, इंजन किट होती है, मतलब मुझे नॉलेज नहीं इसके बारे में, वो चेंज होनी शायद, मतलब 24,000 किलोमीटर के बाद चेंज होती है वो, बट मैंने शायद नहीं करवाई थी। बाकी देखते हैं अभी क्या बोलते हैं भाई घर में। मोटा खर्चा आना रहा, मोटा खर्चा आना लगता है मेरे को, जिस हिसाब से खोल रहे हैं। ठीक है, इस चीज़ का आवाज़ करती थी होगी, जरा नहीं था। अच्छा एक्टिवा थी, नहीं रहा। तो गाइस भाई अभी टेस्ट राइड को लेके गए हैं, स्कूटी हमारी देख ली होना आपने। पर यार बोल रहे हैं कि 6,000 खर्चा आना है। अब घर पे करेंगे बात, थोड़े चित्र खाएंगे, उसके बाद मिलेंगे पैसे तो करवाएंगे काम इसका। बाकी भाई ने ग्रीस वगैरह लगाई है अभी तक, ग्रीस तो कहीं लगाई है, मतलब खोल के, मतलब उसको घिसा वगैरह है। बाकी देखते हैं अब। सोए इसके फोक लैंप बंद कर, फोक लैंप आराम में चलाएंगे। तो भाई आकाश बोल रहा है कि स्कूटी चलानी है आपकी, मैंने चला ले। इसकी भाई इसकी में आती मतलब कि पावर है यार, लगता पता कि पावर है इसमें। तो भाई मैंने गया था एजेंसी, तो उन्होंने बोला कि भाई 5-6 हज़ार खर्चा आना है इसमें। सो अभी तो फ़िलहाल तो 100 रुपये लिए उन्होंने मेरे से, बाकी बनाना पड़ेगा बजट अब, उसके बाद कराते हैं इसका काम। क्योंकि भाई यही तो मेन चीज़ पिकअप ही है यार, ठीक है, तो वो काम करवाने पड़ेंगे, उसके बाद ठीक चलेगा सिस्टम सारा। सो गाइस यही था इस वीडियो में। तो आई होप आपको वीडियो पसंद आई होगी, तो वीडियो को लाइक शेयर कमेंट ज़रूर करें, और चैनल वाले सब्सक्राइब से मिलते हैं अगली वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय। अब अगर तुम लोग नए हो तो सब्सक्राइब करो, वो जो लाल वाला बटन है उसके साथ स्कैम करो या फिर महफिल जमाओ, मुझे नहीं पता, बस क्लिक हो जाना चाहिए। अब मैं भी जा रहा हूं, मुझे पार्क में स्टंट्स मारने जाना है। बाय।